बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम में अचानक से बड़ी तब्दीली। पोस्ट मानसून हवा का कम दबाव बस कुछ ही दूरी पर। आने वाले 48 घंटों के दौरान मूसलाधार बारिशें, आंधियाँ, गरज चमक कब से कहां पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो हवा का शदीद कम दबाव खलीज बंगाल में बनने वाला इस वक्त मुंबई अहमदाबाद के करीब मौजूद है, जिसके बाद सिंध भर में हब्स जैसा माहौल बना हुआ है और खुश्क बादल भी दाखिल हो रहे हैं। समंदरी हवाएं बिल्कुल बंद हैं। आने वाले 24 घंटों के दौरान हवा का ये कम दबाव मज़ीद सिंध के करीब आएगा। इसी दौरान कल शाम रात से बारिशों का सिलसिला सबसे पहले थरपारकर से शुरू होगा और परसों से ये सिलसिला मज़ीद शिद्दत पकड़कर सिंध के जनूबी मशरक़ी वस्ती हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान है। थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, छाछरोबद्दीन, ठट्टा, हैदराबाद, सांगड़, नवाबशाह, नूरियाबाद, जामशोरो, कराची और दीगर सिंध के शहरों में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं तेज़ तो कहीं पर मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। इसके साथ ही ताकतवर मगरबी सिलसिला भी मुल्क के बालाई वस्ती इलाकों को मुतासिर करेगा, जिसके बाद पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मारी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशें, यालाबारी और पहाड़ों पर बर्फबारी की तवक्को है। नोट फरमा लें, इसके साथ ही एक और लो प्रेशर सिस्टम बनेगा और हो सकता है कि मज़ीद बारिशों के इम्कानात बन सकते हैं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।